हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बगल में दिख रहे घंटे को भी बजाकर चप्पल उतार कर वीडियो में एंटर कर जाइएगा। आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि अपने नाम की रिंगटोन उनको कैसे डाउनलोड करें। ये वीडियो मैं अपने भाई संदीप साक्या को डेडिकेट करना चाहूँगा, क्योंकि जहाँ तक मुझे याद है उन्होंने 1-2 साल पहले अपने नाम की रिंगटोन के लिए कुछ रुपए पे किया था। तब मुझे इस वेबसाइट के बारे में पता नहीं था, तो आइए मैं आपको बताता हूँ ताकि आप ये अपने नाम की रिंगटोन को फ्री में परचेज कर सकें। पहले आप अपना फेवरेट ब्राउज़र ओपन कर लीजिए। जैसे कि मेरा फेवरेट ब्राउज़र, आप अगर मेरे पुराने व्यूअर्स हैं तो आप जानते ही हैं मैं मोस्टली गूगल क्रोम ही यूज करता हूँ। तो इस पे एक वेबसाइट है FDMR, जिसका फुल फॉर्म फ्री डाउनलोड मोबाइल रिंगटोन्स है। जैसे मैं अपने नाम की रिंगटोन सर्च करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ डालूंगा लोकेश कुमार साक्या और उस वेबसाइट का एक शॉर्ट नाम हम डाल देंगे FDMR। तो ये ऑटोमेटिक हमें उस वेबसाइट पर रीडायरेक्ट कर देगा। ये देखिए, इसमें हमें काफ़ी लिंक्स ओपन हो गए हैं जिसमें अलग अलग टोन ओपन हो जाएंगी। यहाँ पे देखिए आपको डाउनलोड का ऑप्शन आ रहा है। अब जब इस पर क्लिक करेंगे तो ये पहले आपको कॉलर टोन जो होगी उसको ये सुनाएगा आपको। लोकेश कुमार, प्लीज पिक अप द फोन। लोकेश कुमार, प्लीज पिक अप द फोन। लोकेश कुमार। ऐसे आपको और रिंगटोन भी मिल जाएंगी। अगर आप इस पे डाउनलोड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे पहले आप मिस्टर लोकेश शाकिल जी, प्लीज पिक अप द फोन। मिस्टर लोकेश शाकिल जी। दोस्तों, अगर आपको डाउनलोड करने में कोई भी इसमें प्रॉब्लम आ रही है तो हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। धन्यवाद।